के भरी महफिल में हर धड़कन को रोक देते हैं, के भरी महफिल में हर धड़कन को रोक देते हैं, फसाने मोहब्बत के लफ्ज़ों में जा झोंक देते हैं। तो वो कहती थी मुझसे, ये उस वक्त की बात है जब वो मुझसे प्यार किया करती थी, और फिर एक वक्त आया जब मैं उससे प्यार किया करता था। तो उस टाइम मैंने लिखा था कि वो कहती थी तब मुझसे कि तुम ना रहे साथ तो क्या होगा मेरा, हूँ साथ आज मैं उसके मगर अब वो मुझसे कुछ कहती नहीं। तो ऐसे ही एक और लिखा था, जैसे मतलब हम देखते हैं अक्सर होता है कि जब दो लोग काफ़ी समय तक एक साथ रहते हैं तो एक दूसरे में उनकी परछाई जैसे दिखने लग जाती है। तो उसी पर लिखा था कि जब बातें किसी की मुस्कान बन जाए, जब हंसी किसी की पहचान बन जाए, जब बातें किसी की पहचान बन जाए, जब हंसी किसी की मुस्कान बन जाए, इश्क मोहब्बत तभी वो कहलाए, जब सपने किसी के अरमान बन जाए। तो ऐसी मेरी एक कहानी है जो अधूरी रह गई थी। हर किसी के साथ ऐसा होता है कि एक बात होती है जो अधूरी रह जाती है और हम कह नहीं पाते, तो बाद में जब हम सोचते हैं हाँ ठीक है कह लेते हैं तो फिर उसको लिख लिया करते हैं। और मैंने भी ऐसी एक कहानी लिखी थी, आप लोग सुनेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो शुरू करता हूँ। एक बात तुमसे कहनी थी, ज़रा तसल्ली से सुन लेना, सच बोल रहा हूँ झूठ अपने आप पकड़ लेना। याद तो होगा वो दिन जब हम रुखसत हो गए थे, अकेलेपन के बादल जाने क्यों हम पर बरस पड़े थे, जो इशारे समझ जाते थे वो बातों में उलझ गए थे, पहली बार एहसास हुआ था शायद हम बेगाने हो गए थे ना समझ हम तब ये तुम क्यों नहीं मान लेती, दो धागे फिर जोड़ कर तुम क्यों नहीं गांठ देती, आखिर कब तक मैं इंतजार यूं ही करता रहूंगा, कोरे पन्नों को इस स्याही से कब तक काला करूंगा। एक दिन याद आएगी तुम्हें मेरी, ये भी मैं जानता हूँ, हो सकता है तब भी शायद मैं तुम्हें अपना मानता हूँ।